इस दुनिया में जिस दिन आपने अपनी सोच बड़ी कर ली, उस दिन बड़े बड़े लोगों के दिमाग में आप आना शुरू हो जाएंगे। आप खुद एक बड़े इंसान बन जाएंगे। माय एफएम से मैं हूं आरजे कार्तिक। एक बार की बात है, एक भिखारी रेलवे स्टेशन पर रहा करता था। रोज का उसका काम था ट्रेन में बैठ करके एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन जाता, कोच में इधर उधर लोगों से भीख मांगता। पैसे मिलते तो मिलते, नहीं मिलते अपनी जिंदगी जी रहा था। एक दिन ऐसे वो भीख मांग रहा था, एक ट्रेन में बैठ करके एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन जा रहा था। उसे एक सूटेड बूटेड आदमी दिखाई दिया। उसके पास पहुंचा सीधा। उसे लगा कि ये व्यक्ति जो है ये व्यापारी लग रहा है बड़ा सा, और ये मुझे ज्यादा पैसे दे सकता है। उसने जाकर के भीख मांगना शुरू किया। वो व्यक्ति थोड़ी देर देखता रहा, उसके बाद वो चिल्लाने लगा, डांटने लगा, बोले कि तुम्हें तमीज नहीं है, जब मैं तुम्हें कुछ देना नहीं चाह रहा हूं फिर भी तुम पीछे पड़े हो, और दूसरी बात, तुम्हारे पास मुझे देने के लिए क्या है? चलो मैं तुम्हें पैसे दे भी दूंगा, तुम मुझे क्या दोगे? भिखारी ने कहा, बाबूजी मेरे पास तो कुछ भी नहीं, मैं तो भिखारी हूं, मैं तो भीख मांगता हूं, मेरी औकात ही क्या है कि आपको दे सकता हूं। तो उस व्यक्ति ने कहा कि जब कुछ दे नहीं सकते तो मांगना बंद कर दो। वो व्यक्ति तो स्टेशन पर उतर करके चला गया। ये भिखारी जो था बाहर आया स्टेशन से, सोचने लगा कि मैं क्या दे सकता हूं। इसने आसपास नजरें दौड़ाई तो इसको छोटे छोटे पौधे दिखाई दिए जिन पर फूल लगे थे। तो इसने सोचा कि फूल तोड़ते हैं और कुछ फूल देते हैं, अगर कोई मुझे भीख देता है। तो अगले दिन से इसने ये प्रोसेस शुरू की। कोई इसे भीख देता, पैसे देता तो उसे फूल दे देता। लोगों को अच्छा लगने लगा कि चलो यार, पहली बार ऐसा कोई भिखारी दिखा है जिसको भीख देने पर वो बदले में फूल दे रहा है। ये प्रोसेस थोड़ी चलती रही। कुछ दिनों के बाद एक बार फिर से वही व्यक्ति ट्रेन में दिखाई दिया। भिखारी जल्दी से उसके पास पहुंचा और बोला कि बाबूजी अब की बार मेरे पास में आपको कुछ देने के लिए आप मुझे भीख दो। उसने विश्वास करके थोड़े पैसे दिए तो भिखारी ने अपनी झोली में से निकाल करके फूल दे दिए। वो बड़ा खुश हुआ। उसने कहा, अब मुझे लगता है कि तुम व्यापार करना सीख गए हो। अब तुम्हें समझ में आ गया है कि लेन देन क्या होती है। जिंदगी में जब तक कुछ दे नहीं सकते, लेना नहीं चाहिए। ये बोलकर के वो व्यक्ति फिर से स्टेशन पर उतरा अपने और निकल गया। भिखारी, उसको दिमाग में बात जम गई। उसने सोचा कुछ तो मामला है। वो स्टेशन से बाहर आया और जोर से चिल्लाने लगा कि मैं भिखारी नहीं हूं, मैं व्यापारी हूं, और मैं भी उस इंसान की तरह बन के दिखाऊंगा। सूटेड बूटेड होकर के घूमूंगा, बड़ा बैग होगा, पैसे होंगे। ये बोलने लगा तो आसपास के लोग जो थे वो देख रहे थे, बोले पागल वागल हो गया। 6 महीने तक वो व्यक्ति वहां दिखाई नहीं दिया, वो भिखारी। 6 महीने के बाद 2 सूटेड बूटेड आदमी एक दूसरे से मिलते हैं। ये वाला बंदा उस बंदे को कहता है कि नमस्कार, पहचाना? तीसरी बार मिल रहे हैं। तो कहता नहीं, मुझे लग रहा है शायद पहली बार मिल रहा है। तो व्यक्ति कहता नहीं नहीं, 2 बार पहले मिल चुके हैं। आपको याद नहीं है, मैं वो भिखारी हूं जिसको आपने पहली बार में सिखाया कि लेन देन कितनी बड़ी बात होती है, और दूसरी बार में सिखाया कि मेरी सोच को अगर मैं बड़ा करूंगा तो आपकी तरह बन सकता हूं। आज देखिए, आपकी तरह बन गया। मैंने पहले फूल तोड़ करके देने शुरू किए, फिर मैंने फूल खरीदने शुरू किए, और आज मेरा फूलों का बहुत बड़ा बिजनेस है। ये छोटी सी कहानी हमें जिंदगी में बहुत बड़ी बात सिखाती है। जब तक आप एफर्ट्स नहीं लगाएंगे, जब तक आप अपनी तरफ से ऊर्जा नहीं देंगे, शक्ति नहीं देंगे अपनी जिंदगी में, तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। और दूसरी बात, हम लाइफ टाइम ये सोचते रहते हैं कि मेरी जिंदगी यहीं तक है। अपनी चादर को बड़ी कीजिए, उसके बाद आप आराम से पैर पसार सकते हैं। इसीलिए कार्तिक आपसे कहता है, कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। याद रखिए, अगर आप कुछ अच्छा सुन रहे हैं तो आप माय एफएम सुन रहे हैं। चलो आज कुछ अच्छा सुनते हैं। और हाँ, हर सोमवार सुबह 9:30 बजे मेरे पेज पर एक नई कहानी।